हेलो एंड वेलकम दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कीबोर्ड वॉइस को कैसे इनेबल कर सकते हो। मैंने कुछ दिनों पहले एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप कीबोर्ड में अपनी फ़ोटो कैसे लगा सकते हो। आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आकर उस वीडियो को देख सकते हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए आपको तो पहले अपना कीबोर्ड ओपन कर लेना चाहिए। मैं बास अपने ओपन कर लेता हूँ। तो मैंने कीबोर्ड ओपन कर लिया, उसके अंदर भी मैं कुछ भी लिखता हूँ तो कीबोर्ड वॉइस नहीं आती है हमारी, देख सकते हो आप। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इधर गूगल का ऑप्शन दिख जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है और इधर सेटिंग का ऑप्शन दिख जाएगा। अगर आपको सेटिंग ऑप्शन नहीं मिलता तो इधर आपको क्लिक करके और इधर आपको सेटिंग ऑप्शन मिल जाएगा और इधर से ले जाके और इधर रख देना है। तो इस तरह आप सेटिंग ऑप्शन रख सकते हो। उसके बाद सेटिंग ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इधर आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद इधर आपको मिल जाता है साउंड ऑफ ऑन की प्रेस, इसको इनेबल कर देना है और इसको इनेबल कर देना। उसके बाद में इसकी वॉल्यूम आप अपने हिसाब से रख सकते हो। मैं 100 रखूँगा, थोड़ा कम इतना रखूँगा मैं। उसके बाद में पीछे आने के बाद आप देख सकते हो इधर से वॉइस इनेबल। तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना इसी वीडियो देखने के लिए।